أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون هو يحيي ويميت وإليه ترجعون يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. سورہ یونس میں سے میں نے یہ آیات پڑھی ہیں. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ڈرو اس وقت سے جب یہ حال ہوگا کہ لوگوں کے پاس اگر پوری زمین کی دولت اور خزانے بھی ہوں تو ہر شخص یہ چاہے گا کہ یہ مجھ سے لے لیا جائے اور میری جان چھوٹ جائے. یہاں تک بے بسی ہوگی اور پچھتاوا ہوگا کہ زمین کے سارے خزانے بھی اگر کسی آدمی کے پاس بالفرض ہوں اور اس طرح اس کو چھٹکارا مل سکے کہ میں یہ دے دوں اور میری جان چھوٹ جائے تو ایسا لوگ چاہیں گے. اگر ہو نہیں سکے گا اللہ کیوں دولت قبول کرے گا؟ وہاں تو انصاف ہوگا. وقت اثر و ندامت لما رأوا العذاب, اور جب لوگ عذاب کو سامنے دیکھیں گے تو پھر ان کے دل جو ہے نا وہ بھر جائیں گے ندامت اور شرم ساری. اپنے دلوں میں شرمندے ہوں گے کہ چند روزہ زندگی تھی, وہ بھی یقینی نہیں, کوئی نہیں جانتا. جیسے حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک وقت تو وہ ہے جو گزر گیا ماضی, وہ تو آپ کروڑوں خرچ کریں واپس نہیں آ سکتے. میں نے بولنا شروع کیا جو لمحے گزر گئے, اب کوئی طریقہ نہیں کہ یہ واپس آئیں. ایک وہ ہے وقت جو مستقبل کہلاتا آنے والا, وہ مہوم ہے, خیال ہی ہے نا کہ کون جانتا ہے. ابھی جان قبض ہو جائے سارے منصوبے رہ جائیں, سامان 100 برس کا ہے, پل کی خبر نہیں. تو ہمارے پاس لے دے کر یہی ہے لمحہ موجودہ ہے, جو گھڑی ہے نا جس میں اب ہیں ہم, اس سے ہی فائدہ اٹھا لے جو اکرم مند ہے. ورنہ مکھی ہوگا جو انتظار کرتا رہے تو دیکھی جائے گی. تو اللہ فرماتا ہے جب وقت جاتا رہے گا نا, موقع نہیں رہے گا, پھر لوگ چاہیں گے کہ ساری زمین کی دولت دے کر جان چھڑائیں. دلوں میں شرم سے شرمندہ ہوں گے, بھرے ہوئے ہوں گے ان کے دل, مگر وہاں وقوض یا بین عمبر کے کوئی خالی امیدیں نہ رکھے. کوئی سفارش مل جائے گی, کوئی پریشر ہوگا, کوئی رشتہ داری کام آ جائے گی, یہ چیزیں نہیں ہوں گی. وہاں بالکل انصاف کے ساتھ فیصلہ ہو, قانون خداوندی جو ہے اس کے مطابق ٹھیک ٹھیک جو آدمی جس لائق ہوگا, سزا کے لائق ہوگا تو کوئی چھڑا نہیں سکے گا, اور اگر وہ معافی کے لائق ہوگا. میں نے دیکھا اتنے بڑے شیخ صوفی ابن تیمیہ کے ساتھ مناظرے بھی کیے, انہوں نے ہار مانی کہ یہ جو ہے نا کہ فیصلے کے وقت ہی کچھ اڑا رہے گا, سفارش یہ نہیں ہے. کسی حدیث میں اس کا ذکر نہیں آیا. یہ تو اللہ کے انصاف کو برباد کرنے والے. شفاعت بھی اگر ہے کسی جگہ ذکر تو وہ جہنم سے نکالنے کے لیے, کہ جب جب لوگوں کا وقت ختم ہوتا جاتا ہے تین قسطوں میں. حضور نے فرمایا میں بھی اور اہل ایمان جو جو کسی کا وقت ہوگا پھر وہ یاد کریں گے, جائیں گے اللہ کے حضور, سجدہ کریں گے, اجازت مل جائے گی کہ چلو ان لوگوں کو نکال لیں. وہ روپ کار لے کر جائیں گے جیل کے خادم کو, کہیں گے کہ بس ان کا وقت ختم ہو, چھوٹ جائیں تین بار. یہ کہ فیصلہ ہی نہ ہونے دیا. وہ کہتے کہیں نہیں اڑی, میں نے کہیں کہا کہ شفاعت کی قسم مولوی لکھ دیتے ہیں, ملی نہیں تھی. اللہ انصاف کر رہا, وہیں دخل دے دیا گیا. تو اللہ فرماتا قضی یا بین عام بالقسط, لوگوں کے درمیان فیصلہ انصاف سے ہوگا, نہ کوئی دولتی ہوگی کسی کے پاس نہ لی جائے گی. وہم لا یظلم, زیادتی کسی کے ساتھ نہیں ہوگی, نہ نیکوں کے ساتھ ظلم ہوگا کہ وہ نیکیاں کرتے رہے انہیں کوئی اجر ہی نہ ملے, یہ بھی حق تلفی نہیں ہوگا. رائی برابر نیکی کی ہے, اللہ کہتا اس کا بدلہ میں اتنا بھی نہیں کہ صرف جتنا بنتا دوں گا, اپنے فضل سے بے شمار دوں گا, وہ میری مہربانی
उसकी मेहनत का थोड़ा सा मंत्रा है, इसको फजल कहते हैं, ज्यादा ज्यादा दूंगा, अनगिनत दूंगा जो तुम सोच भी नहीं सकते। मुजरमों के साथ बहरहाल वही सलूक होगा जिसके बुलाए थे, उनसे नहीं ये होगा कि ज्यादा सजा दी कैद, जो कुछ उन्होंने किया वही भुगतेंगे। और जाएगी चोर करवा दो ना शिरक के, बातें हो रही थी कि मुराकबे करते सारे, ये है पखंड है क्या कि लोगों को बेवकूफ बनाया जाए कि औलिया अंबिया किस काम के अगले तुम्हें छुड़ाएंगे, इसलिए ना ये धोखा देते हैं। किसी वली नबी ने नहीं ये कहा, ये चाराक दुकानदार जो बैठ कर उनके दरबारों पर, इन्होंने ये मकर अल्लाह कैसे कि दिन रात का मकर फरेब करते रहते हैं, झूठी कहानियां के लोगों को सलाह दे कि बस हमें नजराने देते रहो, खुद ही अल्लाह के नेक बंदे अल्लाह ताला को संभाल लेंगे। तो अल्लाह ताला ने इसीलिए इन आयात में ये बात कही, अला इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावात वल अर्ज़, यानी तौहीद को समझे बगैर कि सारा इख्तियार अल्लाह के पास है, क्यामत भी नहीं समझ में आ सकती। क्यामत में अगर ये धांधली चल जाए सिफारिशें वगैरह, तो इंसाफ क्या रहा फिर, जो दुनिया में हम भुगत रहे हैं यही हाल अगर वहां हो गया तो यहां तो लोग नारा के अगलिया भी गई करप्ट होगी, वहां क्या फिर बने। अल्लाह कहता है ये बातें बिल्कुल गलत है, कोई फरिश्ता कोई नबी वली अल्लाह के इंसाफ में दखल नहीं दे सके। अला खबरदार सुन लो, इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावात वल अर्ज़, जमीन और आसमान में जो कुछ है अल्लाह का है, उसकी हुकूमत है, इनका क्या हिस्सा इसमें कि दखल दे, ये सारे मेरे बंदे हैं मखलूक है, मेरे हुक्म के फरमाबरदार है, मैं आम करता हूं पर मगर मेरे हाथ नहीं पकड़ सकते, मालिक मैं हूं जमीन और आसमान का, मेरे कब्जा कुदरत में सब कुछ। अला इन्ना वाद अल्लाह हक, दोबारा फिर कहा कि फिर सुन लो कि जो अल्लाह ताला ये वादा दे रहा है ये सचमुच होगा। इसको ख्याली धमकी ना समझना कि मैं डरावे हैं होना होना कुछ नहीं, वाद अल्लाह हक, अल्लाह ने जो ये अजाब और सवाब का ऐलान किया ना ये होकर रहेगा, ये होनी है, होकर रहेगी, कोई इसको टालना चाहे ना शुतर मुर्ग की तरह के बस रेत में सर छपा लो और बच जाएंगे शिकारी से, नहीं ये आ जाएगा पकड़ेगा। अला इन्ना वाद अल्लाह हक, सुन लो अल्लाह का वादा ये यकीनी है, होकर रहने वाला है। वला किन्ना अक्सर अमला या रमून, अल्लाह के कलाम ने शिकायत किया कि मगर ज्यादा लोग इन चीजों से बेखबर नादान नहीं, जो करते कोई जानबूझ कर इधर ध्यान नहीं करते कि मरना है और मरने के बाद हिसाब देना, कुछ मक्कारियों से इनको रद्द करना चाहते हैं। है अब कोई सोचे कि किस तरह मरेंगे और दोबारा जिंदा होंगे, फरमाया पहले भी वही पैदा कर हुआ यू ही, पहले तो तुम जिंदा हुए हो, अब जिंदा हो तुम आप हुए, मिट्टी से उसने बना दिया, पानी की बूंद से बना दिया, वही मारता इसी तरह वो दोबारा तुम्हें जिंदा करेगा। पहली बार बनाने में कोई रुकावट हुई, अल्लाह ताला नहीं बना सका तुम्हें, बनाया मा नहमनो बिमसबुकीन अन बदल अमसालकुम, हम हार जाएंगे कि दोबारा तुम जैसे ना बना सके, एक बार कोई शायद तैयार कर ले तो फिर करोड़ों बार कर सके। हालांकि अल्लाह ताला फरमाता मेरे लिए पहले भी कोई मुश्किल नहीं, मगर चलो अकल के अंदर अगर तुम समझते हो कि पहली बार जरा बनाना मुश्किल है तो दोबारा बनाना तो जो होता हर कोई जानता कि एक बार उसने बना लिया जितनी मर्जी कापियां करता है, वह आह्वान हो रहा है अल्लाह के लिए, ये बिल्कुल मामूली है कि रोजाना तुम्हें मौत दे, रोजाना जिंदगी दे, इसलिए कोई परेशान ना होना, ये वसवसा दिल में आए कि कैसे जिंदा होंगे, वही जिंदा करता वही मारता हुआ, इलैह तुर जाओ और सिर्फ उसी के पास तुम लौटाए जाओ। इलैह पहले लाया कि यह नहीं कि अदालत में पेशी होगी तो जूरी बैठी हुई बहुत से पीर भी साथ कुर्सियां लगाए बैठे हैं कि मिलकर फैसला करेंगे, इलाहे सिर्फ उसी के सामने पेशी होगी, अल्लाह तना फैसला करेगा, दखल नहीं को दे सकेगा। अब फिर क्या हो, किस तरह बचे, क्या नुस्खा है, इसके लिए अल्लाह पाक ने जो किताब उतारी कुरान, इसको शिफा कहता है, जगह जगह के शिफा कानूनजर कुरान माहवा शिफा, ये सारे रोगों का इलाज है ना, जिस्मानी बीमारियों के इलाज करने वाले मेरे ये दोस्त डॉक्टर बैठे फरमाया रूहानी बीमारियां मोहलिक जिससे आदमी जहन्नम में जाएगा और हमेशा जलेगा, उनसे बचने का नुस्खा कि अगर ये सब कुछ होना तो अल्लाह ताला अपने फजल करम से ये इंतजाम ना करता कि लोगों को खबरदार करता कि ये है भाई नजात की रार, ये तो भाई अल्लाह ने यह काम किया, अंबिया आए और आखिर में अल्लाह ताला ने यह किताबें पाक उतारी जिसमें कोई कसर नहीं रही।
इसकी आयात जो है ना ये बयरात वाज़े। अब इस आयत के बारे में मैं पढ़ूंगा। इमाम राज़ी फरमाते हैं चार बातें होती हैं कि पहले जो है ना आदमी बुरे काम जो उनको छोड़े, पहले तो यह है कि बद परहेजियां जो करा पहले वो छोड़े ना। अल्लाह फरमाता या अय्युहन नास लोगो कद जाअतकुम आ चुकी है तुम्हारे पास मौइज़तुम मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से मौइज़त। वाज कहते हैं पूरे तरीके से डरा देना, खतरे से आगाह कर देना। ये मौलवियों वाले वाज नहीं, लतीफे और लोग हंसे, वाज कहते ही ऐसी नसीहत को उनके सुनने वाले काम है, ऐसी डांट टपट। फरमा पहले तो तुम्हें ये बताने के लिए कि जो खा रहे जहर खा रहे छोड़ो इनको बर्बाद हो जाओ। मौजा जिन्होंने ये मौजा सुना डर गए, काम गया, शराबें छोड़ दी, जना छोड़ दिए, जुए छोड़ दिए। फरमाया तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास मौजा आ चुका, पहले जो है ना तुम्हारे अंदर खराबियां उनको खत्म किया जाए। वह शिफा माफ सुदूर, जब बुराइयों से बाग आ गए अब कोई ऐसी दवाइयां दी जाए कि जिससे शिफा हो जाए। फरमाया सीनों में जो रोग है फिर उनकी शिफा है, बिल्कुल दिल की बीमारियों का इलाज है, मुनाफकत रियाकारी धोखे फरेब सब का इलाज। कुरान मजीद जब पढ़ेगा और इस पर अमल करेगा छूट जाएंगे। बाद में फिर होता है कि ऐसी डोज देते हैं डॉक्टर कि बीमारी के असरात खत्म, ताकत बहाल हो जाए, इसकी जो ना कमजोरियां दूर होकर फिर ताकत। फरमाया दो चीजें तो खत्म करेंगी खामियां मौइज़ा और शिफा, और दो करेंगी फिर ताकतवर वहुदाउम व रहमा, दो काम फिर ये करेगा कि रास्ता बताता जाए, हिदायत कदम कदम पर बताएगा कि ये काम तुमने करने हैं और उस पर अगर चलोगे नुस्खे को बरतोगे तो नतीजा फिर आखिर में क्या मिलेगा, रहमा दुनिया में भी आखिरत में रहमत रहम, ना कोई परेशानी ना फसाद ना खराबी, अमन की जिंदगी दुनिया में भी आखिरत में रब किया। चारों मरले के डांट कर पहले बद परहेजी से बचाया, फिर शिफा हुई और उसके बाद हिदायत मिली, फिर उसके नतीजे में रहमत दुनिया में भी आखिरत में भी लिल मोमिनीन। मगर ये सब चीजें जो है उन्हीं के लिए फायदा मंद है जब मानेंगे, जो यकीन करेंगे और मानेंगे उनको ही, जो सुनेंगे मगर मानना नहीं ये नुस्खा बरता नहीं कुछ फायदा नहीं। कुल बिफज़लिल्लाह बिरहमतिही फबिज़ालिक फलयफ़रहु। अब इंसान हर वक्त खुशी के डरता है, खुशी मुयसर हो मुझे, गम और परेशानी से निजात, सौ इसके लिए बहाने हम करते हैं कि तफरी होनी चाहिए, खुशी होनी चाहिए, मगर ये सारे हमारे हीले नाकाम है। ना दौलत लोगों को खुश कर सकी, ना किदार कर सका। हम बाहर बैठे समझते हैं वो बड़े खुश हैं, उनसे पूछें जितने वो परेशान और गमगीन होते हैं, जिसके सर पर ताज उसी के सर पर खाज, कोई खुशी नहीं होने। तो अल्लाह फरमाता ये तरीके जो तुम खुशी के ढूंढते हो ना ये गलत है। खुशी अगर चाहते हो ना अल्लाह की किताब में, इसलिए जो इस पर आमिल होगा, अगर वो फटे कपड़े भी पहनते थे बेचारे टूटी चटाइयों पर रहते थे खुशी हो जाए बादशाह जो थे ना, इसीलिए अल्लाह के नेक बंदों का मकूला है, वो कहते हैं अगर इन बादशाहों को पता चल जाए ना कि हमारे दिल में कितनी मसरत और खुशी है और वो ये किसी तरह लश्कर कशी करके लूट सके तो हमारे पर फौजें चढ़ा दें, मगर ये बेचारे हासिल नहीं करते, ये कुलते हैं रोते हैं चीखते हैं हम खुश। भाई उस आदमी ने खुश नहीं होना चाहिए, अल्लाह की किताब पढ़ता जानता कि सारी दुनिया अल्लाह की मुट्ठी में वो चढ़ा रहा, अल्लाह से सिर्फ ज्यादा जाना है कि मशवरे जैसा इस तरह नहीं होना, परेशानी इसी से होती ना कि ये क्यों हो गया, जिसने कहा जो हो गया यही होना चाहिए। हाकिम खुद जानता है कि कैसे दुनिया को जनाना है। सरे न्याज बबाज निहाद हो गर्दने तो आदमी की गर्दन झुका देनी चाहिए और बिल्कुल सर रख देना चाहिए फरमान बरदारी का कि हर के हाथ में आदल कुनाद हम आदल से, कि जो कुछ हाथ में आदल कर रहा है मुनसिफ दाना रहीम वही इंसाफ, तू बेवकूफ कौन है दखल देने वाला। तो जब ये उनको तसल्ली हो जाती है सुकून, ऐसा सुकून है कलबी कि कोई छीन ही नहीं सकता, जख्मी होंगे भूखे होंगे कैसे, हजरत साहब निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह के हालात में आता कि कई मरतबा जब घर में खाना ना होता तो अम्मा ने कह देना कि निजामुद्दीन इमरूज मेहमान है खुदा से, आज हम खुदा के मेहमान हैं, ये मुहावरा था पता चल जाता कुछ नहीं। तो जब कई दिन मिलता तो आप फिर कह देते अम्मा अल्लाह से दुआ करें कि हम अल्लाह के मेहमान बने। हम आज कहते हैं ना मिठाइयां मिलती रहे फ्रूट मिलते, वो कहते नहीं मेहमान है खुदा, और हदीस पाक नहीं आता अल्लाह के फरिश्ते ने आकर कहा कि अगर आप कहते हैं अल्लाह कहता है कि अगर आपकी पसंद है तो पहाड़ सोने के आपके साथ चले जितना जी चाहे खर्च करें। फिर मैं नहीं, मैं ये चाहता हूं कि एक दिन अल्लाह मुझे दे मैं शुक्र करूं, एक दिन ना दे मैं सब्र करूं।
میں اس کی کتاب پر راضی ہوں. اب اللہ پاک فرماتا ہے قل بفضل اللہ و برحمتہ. یہ قرآن جو رب نے اتار دیا جس کی یہ چار صفتیں بیان ہوئی, یہ تھوڑا چھوٹا انعام ہے, یہ اللہ کا وہ فضل ہے رحمت ہے. فلیفرحوا, اس پر خوشیاں مناؤ. یہ عید ہے, جیسے ہمارے دوست نکالتے ہیں عید میلاد النبی, بات تو قرآن کی ہو رہی ہے کہ قرآن جو اللہ نے اتارا ہے اس پر خوشیاں مناؤ. خوشیاں یہ نہیں کہ ہم جلوس نکالیں جھنڈیاں, یہی کہ سب سے زیادہ اس پر اللہ کے شکر گزار ہو کہ قرآن جیسی دولت ہمیں دی, اتنی اعلیٰ کتاب کامل اور مکمل. ہوا خیر مما یجمعون, جو لوگ دولت اکٹھی کرتے ہیں بینک بیلنس بناتے ہیں وہ کوئی چیزیں نہیں خوش ہونے کی, یہ ان سب سے اعلیٰ اور بہتر ہے. اس کا علم حاصل کرو, اس پر عمل کرو, قرآن کے در پہ ہو جاؤ اور دیکھیں اس کی عظمت اور جلال. کہ مولانا فقی اللہ صاحب نے تلاوت کی سورہ قدر کی تو آپ نے دیکھا کہ اللہ نے ایک سورت اتار, انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما قدر اللہ حق قدر. قدر پڑھتے ہیں دال پر زبر تو اس کے معنی قرآن مجید میں تقدیر آتا, وکل شان خلقنا بقدر, ہر چیز ہم نے اندازے کے ساتھ تقدیر. قدر عظمت, وما قدر اللہ حق قدر, لوگوں نے اللہ کی وہ شان نہیں پہچانی جو سر یہ سمجھتے کو ہوگا معمولی چودھری, یہ ان کو اندازہ ہوتا کہ اللہ کیا کہ اس کے نام پر کافرہ گایا کر. وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ, کسی معاملے میں کوئی عالم کہہ دے یہ باندھا دوسرے کہہ دے اللہ تو ڈر جاتا ہے, زمین و آسمانوں کے مالک. مگر ہم توہین سے ذکر کرتے رہتے ہیں, کچھ بھی کرنے نہیں, بس اللہ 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 سے بڑھ کر عظیم کا. اور یہ نام اتنا ہے کہ مولانا شبلی نعمانی علیہ کے وہ اقلیت پسند ہی تھے مگر خیر دین سے منع رہ نہیں تھے, تو خود لکھتے ہیں کہ ایک مجلس تھی, کھانا کھا رہے تھے سارے لوگ, حبیب الرحمان شیروانی صاحب بھی اس میں تھے, تو ایک طرف سے اللہ کی آواز آتی کھانا کھانتے کا تیرا کوئی شخص کیا جاتا در میں اللہ. تو بعد میں حبیب الرحمان صاحب نے پوچھا, وہ بھی پڑھے لکھے آدمی سے کتاب میں ان کی, کہ شبلی صاحب یہ کون آدمی تھا جو اللہ کہتا؟ انہوں نے کہا یہ عبدالجبار غزنی صاحب تھے. کہتے ہیں جب وہ اللہ کہتا تھا نا, جیسے مقناطیس دل کو کھینچتا نا, بے اختیار میں چاہتا تھا کہ جات کر اس سے لپٹ, ایسی اس میں لذت تھی اللہ کہتا تھا. تو اللہ ہے ہی, جن لوگوں نے اس کی شرح میں لکھا کہ اللہ ہے کیا, کئی معنی لکھے جس میں یہ ہے کہ اللہ کا ایک معنی ہے جس کی طرف شوق جو ہے نا انتہا درجے کا, منمون جس کو کہتے ہیں نا, کہ لوگ کہتے ہیں وہ منمون ہے دل کو مو لیتا. اللہ کا تو نام ہی ایسا کہ فرمایا جو اس کی شانوں کو پہچانتا اس سے پھر بڑھ کر اللہ سے محبت کون کرے گا. والذین آمنوا اشد حبا للہ, جنہیں اللہ کا پتہ چل جائے سب سے زیادہ پیار تو اس سے کرتے. کئی لوگ کہتے ہیں اللہ کی محبت ماں کی محبت 70 گنا زیادہ, بیوقوف ہے 70 گنا, ماں کیا زمین و آسمان سارے جہانوں کی محبتیں بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت کا حضور نے سمجھانے کہ 100 حصے ہیں, اس میں سے ایک حصہ باندھ دیا جس سے یہ ہے کہ جانور بھی اب اس کا پاؤں اگر بچے اپنے پر آ جاتا وہ نرم کر دیتا, ماں اٹھاتی, یہ اسے ایک 100ویں حصے کا ہے جو بانٹا ہوا ہے, تو نے تو اس کے بعد بکایا اس کی رائے بھی سمجھانے کے لیے, ورنہ غیر معلوم انلمیٹڈ ہے ہر بھی کوئی. تو اللہ کہتا کہ بھائی یہ جو کچھ تم ڈھونڈتے پھرتے ہو دیر رات اس کے پیچھے ہلکان ہو, حاصل بھی نہیں ہوتا, نہ کوئی خوشی ملتی ہے نہ غم تمہارے جاتے ہیں, میرے ساتھ چمٹ جاؤ. بات تو خیر ویسے ہی ہے کیونکہ افلاطون اور موسیٰ علیہ السلام کی کیا ملاقات ہونی تھی, چلو کوئی بھی تھا سمجھانے کے لیے کوئی بھی حرج نہیں ہوتا کیا. تو لکھتے ہیں کہ کسی فلسفی نے کسی کیا نہیں چلو افلاطون کو چلو, کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ جب اللہ تعالیٰ خود تیر انداز ہو, زمین اور آسمان اس کے ہاتھ میں کمان ہو, مصیبتوں اور مشکلوں کے ڈھیر ہو, وہ تیر برسا رہا کسی پر, یہ ہے فاقے کا کسی پر, بیماری کا کسی کو, پریشانیاں دکھوں کے تیر چلانے والا اللہ ہو اتنا بڑا جس کو کوئی روک بھی نہیں سکتا, تو بچا کیسے, کہاں جایا. انہوں نے کہا تیر انداز کے ساتھ اس کے ساتھ چمٹ جائے پھر نہیں تیر لگے گا, جا کر اسی کو نا پکڑ ساتھ مل جائے اس کے, یہی طریقہ. ورنہ چاہے نا اپنی کوششوں سے بچ سکتا کیسے چلے گا, اس کے ساتھ ہی لگ جائے کہ بس جو تو کرتا ٹھیک ہے, مہربانی فرما کمزور ہوں. تھانی صاحب فرماتے ہیں میں مکہ معظمہ میں تھا, ان کے مرشد سے مثنوی کی بھی شرح کی حاجی امداد اللہ رحمۃ اللہ, وہ بیان فرما رہے تھے یہی بات کہ اللہ تعالیٰ رحیم ہے, وہ کوئی غلط کام نہیں کرتا, رحمت ہی ہے رحمت ہی ہے. اس وقت ان پر اسی صفت کا غلبہ تھا, اللہ کی رحمت کا ہی بیان کر رہے تھے کہ دکھوں میں بھی رحمت ہے,
अब किसी ने कह दिया अगर दुआ फरमाए कि बीमारी फरमाओ की हट जाए, मैंने कहा भाजी साहब हमसे अगर इन्होंने दुआ की मैंने पूछ लेना कि रहमत थी, अब आप रहमत को टालना चाहते हैं, बीमारी रहमत थी अब क्यों कहते हैं कि ले जा फिर दुआ क्यों कर। मगर हाजी साहब ने फरमाया अल्लाह तेरी तरफ से जो कुछ बंदे पर उतरता है वो रहमत है, मगर बाद बंदे जाना वो रहमत होती है बड़ी, वो बेचारे उसको सहारने के काबिल नहीं होते, तुम हर शख्स को उसकी हिम्मत क्यों चाल रहमत कर जितना को बेचारा ना उठा सके, रहमत भारी है। मैंने कहा हाजी साहब ने कमाल कर दी कि है रहमत है, मगर आमी आदमी इस रहमत को नहीं उठा सके, वो इसको ही चाहता तंदुरुस्ती, वरना खुदा के नेक बंदे जो है वो तो उसमें भी खुश रहते हैं कि बीमारी में अगर अल्लाह की मशीयत है दुआएं करेंगे मांगेंगे, आज ना हम ये नहीं बढ़ के मारेंगे कि हम ये हैं ये हमारा काम में ना समाज, मगर अगर फिर भी वो रहे तो नाराज नहीं। अर्रा बिलकदा हजूर ने दुआएं जो मांगी हदीस पाक में आता, हमारी नमाज के अंदर ऐसी भी बेजान हो गई ना कि हम अपनी नमाजों में रूह नहीं पैदा करें, दुआएं रखी हुई हैं उनके अलावा कोई और मांगते नहीं, अब वो एक खाम खा की मशीनियत पैदा हो गई, बटन दबाया निकल रहा है लफ्ज़ कोई पता नहीं, अस्सलाम वालेकुम कहते हैं पता चला नमाज खत्म। अगर हजूर की तरह तनवो हो वैरायटी हो बदल बदल सिवाय सूरह फातिहा के और असाद सूरत के, बाकी आप देखते हैं शुरू में दुआ इस्तिफ्ताह तरह तरह की दुआएं रुकू में सजदों में भाई दिल किससे बात करते, तो नमाज पढ़ाई हजरत अम्मार इब्ने यासिर रज़ी अल्लाह अन्हु ने, मगर नमाज को इतनी लंबी ना पढ़ाई खत्म कर दी गई। अब उस जमाने में लोगों का जौक यह था कि जब नमाज में खड़े हैं अल्लाह से बातें करते हैं लंबी होने की शिकायत की लोगों ने क्या आपने हजरत जल्दी नमाज खत्म कर दी, हाँ बिल्कुल ठीक है मैंने नमाज को लंबा नहीं किया, मगर मैंने तशहुद में एक दुआ पढ़ी है जब मैंने हजूर से सुनी है। अब जब उन्होंने कहा कि आप वो दुआ सुनाएं तो हजरत अम्मार रज़ी ने वो बयान की हदीस में जिसमें ये भी अगर रजा बाद अल-क़ज़ा जब फैसला हो ही जाए तेरी तरफ से तो फिर मुझे तौफीक दे कि मैं फिर ना गिला करूं राजी, ये भी है जब दुआ सुनी लोगों ने तो बाद में उन्होंने कहा कि बस अम्मार आपने कसर पूरी कर दी कोई बात नहीं, अगर रुकू सजदे लंबे नहीं किए इस दुआ ने हमारा मसला हल कर दिया। तो अल्लाह पाक से जो मांगा जाता था अल्लाह के रसूल खुद मांगते थे, पहले हमारा ये कहना है क्या अल्लाह हमारी ये सुन भजन फरमा तू ही सुनने वाला, मगर जब फैसला सुना दिया जाए बस ये होना था हो गया फिर खुश हो जाए। इमाम मोहम्मद बाकर के बारे में मैंने पढ़ा हजरत हुसैन रजी के पोते कि कोई बच्चा खानदान में बीमार था बहुत परेशान, कभी अंदर जाते कभी बाहर दुआएं चीखते चलाते फौत हो गए, जब वो फौत हो गया तो आराम से बैठ गए सुकून आ गया राजी हो गए। किसी ने पूछा हजरत पहले ये हाल था बाप खुश हो गए उल्ट हो गया, मामले फरमाया यार उस वक्त फैसला हो रहा था बंदा था मेहनत समाज करता था, जब मालिक ने फरमान जारी कर दिया कि तुम्हारी सांस दुरुस्त नहीं है ये होना चाहिए अब यही ठीक है कि हो गया तो बिल्कुल राजी। तो ये अल्लाह कुरान में कहता है कि तुम जो है झगड़ों में पड़े हुए ये मालो दौल फानी है काम नहीं आएंगे, ये इकट्ठे कर रहो क्या मतलब तुम रोगे कि ये देकर भी जान फिर नहीं छूटेगी, कुरान है दौलत जो मैंने दी फजल और रहमत है ये अल्लाह का, इस पर खुशियां मनाओ इसकी तिलावत करो तो फिर जैसे कोई अजीम वाक्या जिस दिन पेश आता वो दिन यादगार हो जाता है। 14 सितंबर को ऐलान हुआ था ना, अब सारी कौम कहती कि यार बड़ा इनाम हुआ था उसने अल्लाह ताला ने गुलामी से नजात दी, तो अल्लाह ने ऐलान फरमाया कि उस दिन से अजीम दिन भी को हो सकता है जब अल्लाह को मखलूक की हालत पर तरस आया और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम गार में बैठे हुए थे तो अल्लाह ने फरिश्ता उतार कि लो फिर क़यामत तक के लिए तुम्हें मैं कामिल किताब दे देता हूँ जिसके बाद नए इनाम की जरूरत नहीं, फिर किसी को नहीं जरूरत पूछने की जो है इसमें, तो उसको कहा फिर इन्ना अनज़लना फी लैलतिल क़द्र। अब देख ले पहले इन्ना ताकीद के लिए कि बेशक बिल्कुल यकीनी और पुख्ता बात है, एक ना इसमें इन्ना के बाद अलफ है ना ये भी हम है, फिर अनज़लना में भी हम है यानी जोर देकर क्या है हम ही हैं, हम ही हैं जिन्होंने इसको उतारा, कोई ना समझे ये जल यार ये मामूली किताब है होश करो इससे बड़ा इनाम मैंने मखलूक पर कोई नहीं किया, इन्ना अनज़लनाहू हम हैं हम ही ने इस कुरान को उतारा और उस रात में उतारा जिसके उतरने की वजह से इतनी शान हासिल कर गई है कि वो यादगार रात अब लैलतुल कद्र है अजमत वाली रात, हमारा कदर अल्लाह का कदर अल्लाह फरमाता लोगों ने अल्लाह की अजमत को पहचान अजमत अजीम रात, और फिर अल्लाह ने इसीलिए कि लोग तवज्जो करें सवालिया पूछा वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र
कुछ खबर भी है तुम्हें कि वो लैलतुल कदर क्या है, जानते हो? यानी जो आलाश आया होती है उस पर आलमदौर रुका कि पता भी है इसका। तो अल्लाह ने कहा जानते हो कि लैलतुल कदर क्या, वो रात कितनी अजीम थी और मेरा फजल कितना तुम्हारे सामने हाल हुआ। लैलतुल कदर खैर मिन अल्फ शहर, हजारों महीने इबादत करते रहो तो उसकी बजाय वो एक रात ही जो अल्लाह के यहां बेहतर, बराबर भी नहीं बेहतर, कौन जानता कितनी बेहतर, हजारों गुना बेहतर है कितनी, हजार महीने की बात से अफजल है। और इसीलिए अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने हमें हिदायत फरमाई कि रमजान शरीफ में तीन काम जो करे करे ईमानम व इखलासम, दो शर्तें कि किसी और मतलब के लिए नहीं, ईमान यकीन करके, ईमान करके कि अल्लाह है, उसकी किताब सच्ची है, रसूल सच्चा है, ये ईमान है उसके सीने में। ये नहीं कि परहेज करना है, डॉक्टरों ने तजवीज किया फाका करो तो बीमारी ठीक हो जाएगी, ऐसे रोजे का कोई फायदा नहीं। ईमान इसलिए है कि अल्लाह है मेरा मालिक, उसको मैं मानता हूं। और एहतसाबन, जब इसके लिए उठो सारी खाओ तो नीयत क्या उनकी, गर्ज अल्लाह से सवाब हासिल करना कि अल्लाह खुश हो जाए वहां मुझे इनाम। तीनों के साथ ये काम कि मन साम रमजान ईमान व एहतसाबन, जो रमजान के रोजे रखेगा ईमान के साथ और सवाब हासिल करने के लिए से गफर लहू मा तक़द्दम मिन ज़न्ब। कितना अजमत वाला, एक रात थी इसकी रमजान की, उसकी वजह से पूरा महीना ये शान हासिल कर गया कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया इसके रोजे रखोगे ईमान यकीन के साथ सारे पिछले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। मन काम रमजान ईमान वहतसाबन गफर लहू मा तक़द्दम मिन ज़न्ब, नफल तहज्जुद के और रात के हर वक्त ही अच्छे हैं, मगर रमजान में करोगे ये चीजें तो बिल्कुल अल्लाह ताला गुनाह माफ कर दे। मन काम लैलतुल कद्र ईमान वहतसाबन, और लैलतुल कद्र का क्याम भी अगर नसीब हो गया, तीन सौम क्याम और लैलतुल कद्र के इस महीने की अजमत को पहचानो। ये सारी शान इसलिए है कि इसमें वो रात है जिसमें अल्लाह पाक का फजल मखलूक को हासिल हुआ। जिब्रील अमीन उतरे कुरान लेकर आए, कुरान और सूरह करीम। अभी एक बच्चा पूछ रहा बड़ा सवाल है कि हजूर गार में क्या करना चाहते, उसको भी किसी बच्चे ने जो गुमराह हो चुका पूछा कि हजूर को पहले क्या था, वहां जाते थे इससे तो पता चलता तैयारी कर रहे थे, पहले से मशकें करते थे तो साजिश कर रहे थे आप, अचानक आकर जी जाओगे चाची है। तो लोगों ने चूंकि ये बातें लिखी थी हर साल हजूर का तरीका जब ने साग वगैरह ने एहतियात नहीं की, अब जमाना ऐसा कि बेदीन एक एक बात पर नजर रखी हुई कि हजूर को यार ये क्या था कि बहुत ढूंढते करते। तो ये बात सही बुखारी की हदीस से होती है, आदमी समझे हजूर गारे हिरा में पहले कोई नहीं गया और ना नबूवत से पहले गया, नबूवत मिल गई वही आनी शुरू हो गई। अम्मा फरमाती हैं और वही उस वक्त फरिश्ते की शक्ल में नहीं ख्वाब की शक्ल में रोया जो अम्बिया का, ये भी वही कि दो देखते थे बिल्कुल सुबह की जैसे होती ना रोशनी, सुबह उसी तरह सच हो जाता था। पहले ये मश्क शुरू हुई फिर आपके हुब्बा खड़ा, आपके दिल में फिर मोहब्बत पैदा हुई, मखलूक से नफरत हुई, सुम्मा फिर उस कहते हैं बदल वही जो हुआ वो से काम शुरू हो गया, ट्रेनिंग शुरू हो गई, फिर आप जाना शुरू, फिर फरिश्ता ही सामने आ गया। हजूर अलैहिस्सलाम जो उस पर घबराए परेशान हुए, अब पहले तो ये मामला आ गया कि तर्जमा गलत हो गया जिससे मौलाना सिर्फ उस्मानी साहब ने हमें बताया, वरना ये बात हल नहीं होती थी कि जब फरिश्ते ने कहा पढ़ो आपने फरमाया माना बेकार, तो माना कर दी मैं पढ़ा हुआ नहीं, पढ़ा हुआ का माना लिखा पढ़ा नहीं। अब हर शख्स ये कहता था कि यार पढ़ा लिखे होने की इसमें क्या जरूरत, बच्चा उस्ताद के पास पढ़ने जाता है वो कहता बेटा पढ़, उस्ताद ने कहना अरब पीछे अरब ही कहना, इसमें क्या मैं पढ़ा हुआ नहीं, ये क्या जवाब। फिर मौजूद साहब एक रद्दी रिवायत ढूंढ ली कि वो लिखा हुआ लाया था रेशम के कपड़े पर ना लिखा हुआ था, उसने कहा ये पढ़ो, ये भी पहले रिवायत कोई नहीं, दूसरा ये भी बात गलत है कि लिखी हुई होती है किताब या सिपारा उस्ताद कहता जाता बच्चा पढ़ता जाए, इसने ये कहने क्या बात मैं पढ़ा हुआ पढ़ा रहा और पढ़ पीछे। तो उस्मानी साहब रहमतुल्लाह ने कहा ये बात नहीं, इसने पढ़े ना पढ़े की बात नहीं, ये है कि जैसे किसी नए शख्स को खड़ा किया जाए तकरीर के लिए तो उस पर घबराहट होता है, मैसेज मुझसे तकरीर होती है, तर्जमा यह माँ ना बेकार है मुझसे पढ़ा नहीं जाता। काम तो रहे थे जब हजरत खदीजा के पास भी लौटे हैं, पहलू आपके काम थे फरिश्ता से मुलाकात है जो कभी तजर्बा ही नहीं हुआ नई मखलूक, तो माना में कारण मुझसे नहीं पढ़ा। उसने आहिस्ता आहिस्ता कर साथ लगाया, मानूस किया, फिर पढ़ाया, याद किया और जाकर हजरत खदीजा से कहा कि मुझे अपने बारे में डर है। अब उस पर भी हमारे शराब करने वालों ने लिख दिया
कि आपने कही है, जहां तक के अल्फाज कि मुझे ये खतरा कि मुझे कोई शैतान चिमट गया या मेरे जुनून हो गया, कैसी बेहुदा बातें हैं। काफिर कहते हैं महरूम हो गया कि दौरा पड़ गया, पागल हो गए। हालांकि जो कहना था ना मुझे अपने बारे में खतरा, वो कहां गया फिर था कि ये काम मेरे दिन में लग गया। सारी मखलूक बीड़ी हुई है, काफिर हैं, बेदीन है, इस जहान के साथ मैं टक्कर हूं, मेरे साथ दुश्मनी हो गई। यही बाद में घर ने कहा कि जो भी ये दीन लेकर आया मेरे भाई अल्लाह की मखलूक ने, उसके बाद यही शुरू किया, तुझको ये लोग वतन से निकाल देंगे। पहले दिन ही उसने कहा, हजूर ने कहा मुझे निकालने, उसने कहा निकालें, काश मैं उस वक्त जवान होता और आपकी मदद करता। तो खतरा सामने आ गए, जैसे हजूर ने फरमाया मत करो, ये तो लोग दुश्मन हो जाएंगे जान। तो हजरत खदीजा ने तसल्ली दी कि आप बेफिक्र रहे, आपका ये किरदार है, कौन आपका कुछ बिगाड़ेगा, अल्लाह मदद करे। और वर्का के पास ले गया। अब ईसाई कहते हैं कि तुम्हारे नबी को तो यकीन नहीं था, मैं नबी वो तो ईसाई हमारे ने बता दिया, जैसे नबी नहीं मान लिया, सारा वाकया गड़बड़ हो गया। तो मौलाना उस्मानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं नहीं, वर्का के पास इसलिए नहीं ले गई थी कि हजूर की सभी करानी है कि वही है ये। उन्होंने कहा मेरे चचा का बेटा हर वक्त हमें इंजील तौरात सुनाता रहता, वो नबी का जिक्र करता रहता, इसलिए ये खुशखबरी उसको मैं पहले जाकर दूंता कि उसे भी मान सी, इसलिए ले गई। हजूर ने सुनाया, उसने सुनते ही कहा कि वाह ये तो वही पैगंबर है जिसकी खबरें, ये वर्का का नफा करना था, हजूर का कोई नहीं करना था। और उसने कहा भी मैं अगर जिंदा रहा तो आपकी मदद करूंगा। तो अल्लाह पाक ने गार में जो आप पर ये वही नाजर की उसके बारे में कहा कि जानते हो रात कितनी अजमत वाली, हजार महीने से बेहतर, तनजर और मराय का तुम्हार रूहा फीहा बेजने रब्बे, और ये फैज क्याम तक जारी। उस रात में जिब्रील अमीन उतरते हैं, फरिश्ते उतरते हैं, अल्लाह के हुक्म से जो काम उनके जिम्मे लगाया जाता, बड़े बड़े इनकलाब इनका कह दिया जाता कि सारे ये तख्त उठ जाएंगे, ये काम तबाह हो जाएगी, इस पर इनाम हो जाएगा, सलाम हत्ता मतलब फल, ये रात पूरी। ये भी वार्ता हो गया ना कि कोई एक लम्हा है, लोग कहते एक बार सांस होता है, इसलिए परेशान कि किसी मुल्क में किसी वक्त में होता है, किसी वहां अमेरिका में उस वक्त दिन होता है, कहां लैलतुल कदर आई, नहीं घबराहट हो गई, ऐसी कोई बात नहीं, सारी रात लैलतुल कदर। और वो सारी रात ऐसे जैसे जुमा हमारा जिस वक्त आता हम पढ़ते हैं, सऊदीया में जिस वक्त आता वो पढ़ते हैं, जहां जहां ये रात चलती जाएगी उस इलाके के लिए वो रात बरकतों वाली, कोई परेशानी होने की बात की, या जोग्राफिया बताता है भाई रात हम कहते हैं 27 रात को होगी, उनकी 27 अपनी हमारी, मगर वो रात है। इसी तरह लैलतुल कदर जब फैसला अल्लाह का होगा, क्या यहाँ 26 को है, अमरीका की भी जब 26 रमजान आएगी वहां भी होगी, सुबह से शाम तक पूरी रात। ये नहीं कि वो लेकर खड़ा रहा एक लकड़ी का स्वागा, हम कहते हैं उसको जमीन को साफ करने के लिए, लेकर खड़ा रहा, लोगों ने बताया था सोना हो जाता, जब वक्त आया तो उसने कहा अगर सोना नहीं होता यार लोहा ही हो जा, घबरा गया तो लोहा हो गया, परेशान अफसाने गड़े, ऐसी कोई बात नहीं होती, ना दूध पड़ता है पानी, ना कोई दरख्त तजे में पड़ते बहाने। हाँ रहम तैनात रहो उन लोगों के लिए जो इसको हासिल करने के लिए अपनी तरफ से कोशिश करते, अगर हम कोशिश करते हैं ना भी हमें पता चले, अल्लाह फजलो करम कर देगा कि ये बेचारे घूमते तो सारी रात खड़े रहे, इनको इनाम देना चाहिए, तो तलाश करनी चाहिए। बाकी जैसे हजरत इब्ने मसूद रहे वो तो बहुत बुलंद हिम्मत थे, उन्होंने कहा यार तुम सिर्फ रमजान पर ही टिक गए कि वहां एक रात है, मैं यकुमिल हौल ये सब लैला तुलकदर, जो सारी उम्र और हर रात तहज्जुद पढ़ता है लैला तुलकदर मिल जाती है, जागा करो अल्लाह ताला से दुआएं मांग, सारी रात जागने की भी जरूरत है, बस रात के किसी हिस्से में पिछले में उठो अल्लाह से मांगो, वो खुद अपना तख्त छोड़कर नीचे के आसमान पर आता है, कोई मांगने वाला मैं उसको, ये समझाने के लिए हमें कह दिया ना कि इससे ज्यादा अल्लाह की रहमत क्या होगी, आप चल कर आता कि सुनाओ जो दरख्वास्त सुनानी। इसलिए नेक लोग कहते हैं खादा के नी पुरसी शब कदर निशानी, जनाब आप शब कदर की निशानियां क्या पूछते हैं, हर शब शब कदरस्त अगर कदर बदानी, अगर तू कदर जाने तो हर रात जो गुजर रही है शब कदर, ये कोई काम कीमती है, फिर अपनी झाड़ से तुम जाय करते रहते हो, वरना अल्लाह के पास क्या पता कोई रात नहीं हो भूरो अल्लाह का इनाम हो जाए। तो लैलतुल कद्र अल्लाह ने कहा कि अजमत वाली कहा हजार महीनों से अफसर सलाम है फजर फजर तुल होने तक बस सलामती सलामती, हर मुसीबत से नजात है, हर फितने से छुटकारा है। तो अल्लाह तौफीक दे, ये माए मुबारक अब हमारे सर पर है, दरवाजा खोलने वाला,
अल्लाह के रसूल अल्लाह सलाम तो पहले से बेचैन हो जाते थे, आपका तो ये शाबान भी रोजों में गुजरता था, आप पर तो जज्बो कैफ की हालत होती थी, जैसे आने वाले मेहमान का इस्तकबाल करना होता हजूर तड़पते थे आए है? और जैसे हजरत जाबिर को आपने एक मौका पर कहा, जाबिर ये दुआ किया कर अल्लाह दोनों में से एक काम करेगा, या रमजान नसीब हो जाएगा अगला, या मौत आ गई तो बख्शा जाएगा। दुआ सिखा दी कि अल्लाह मदा तजर आखिर लहद मैंने स्याह में आईया, ऐ अल्लाह इस महीने के जो हम रोजे रख रहे हैं ये हमारे आखिरी रोजे ना हो, हमें फिर मौका देना। वैन जलता हूं, और अगर तूने ये फैसला कर दिया कि आखिरी है, फजलनी मरहुमन, तो फिर मुझे उन लोगों में दाखिल कर दे जिन पर तेरा रहम हो गया, वला तजलनी महरूमा, उनमें ना रखना तो फिर महरूम रह गया। अगर यही फैसला तो फिर मरहूम कर दी, महरूम ना रहने दे। फरमाए जाबर ये किया कर, या तो अगला रमजान अल्लाह दिखा देगा, नहीं तो मरहूम तो हो जाएगा, रहमत तो अल्लाह की तरफ से हो जाएगी। यानी कितने फजल और इनाम है जो अल्लाह ने अपने रसूल की इफ़साद से हमें अता फरमाया, जिसके बारे में अल्लाह कहता है खुश होना है, जिन चीजों पर खुश हो, ये क्या बेटा पास हो गया, वो डीसी लग गया, इसको ये बंगला मिल गया, ये कुछ नहीं हुआ, खैर मिम्मा यजमा, जो तुम इकट्ठा करते रहते हो इससे भाई ये बहुत आला चीज है, बशर्ते कि तुम्हें ऐसी कदर मालूम। हजरत उमर रजी ने जैसे तब इस हालांकि हुकूमत का काम है बहुत सरगर्मी, इतनी बड़ी सल्तनत थी सारे मामले, मगर फिर भी वक्त निकालते और लोगों को बुला देते, हजरत मुसाफरी रजी जैसे को, इबन अब्बास रजी को, और कई मरतबा हजरत अबू मुसाफरी, आवाज उनकी बहुत अच्छी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात आप जा रहे थे घर से बाहर, तो अशरी लोग मदीने शरीफ के पास ही आकर ना काफिला इनका ठहरा था, हजरत अबू मुसाफरी पढ़ रहे थे, आवाज इतनी सुरीली कि हजूर के कदम रोक गए, जब तक ये पढ़ने से नहीं हटे, ऊंची आवाज से पढ़ रहे थे, आप चले नहीं, और सुबह फरमाया लकादूती अबू मूसा को तो अल्लाह ने दाऊद अलैहिस्सलाम की सुरों में से आप सुर दी, जिस पर परिंदे मंडलाने लगते थे, पहाड़ उनकी आवाज के साथ आवाज मिला, इसको वो मिला। तो हजरत अबू मूसा अशरी रज़ी के लोगों ने जब यह बसाया तो उन्होंने कहा, यार अगर मुझे पता होता कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन रहे हैं लहब्बर तो ताबी, तो मैं अपनी आवाज और संवार दू, मजा आ जाता फिर मेरे पढ़ने में। तो हजरत उमर रजी ने कहना कुरान सुनने के लिए, अबू मूसा जिक्र ना रब्बा, या जरा कुरान सुना हमें अपना रब याद आ जाए, अल्लाह की याद पैदा हो जाए। तो अल्लाह फरमाता ये है वो फजल और रहमत जो मैंने किया, इस पर खुशियां मनाओ, इसकी कदर करो, ये तुम्हारे सारे खजानों और दौलतों से बढ़कर है। तो हकीम साहब ने भी दुआ की, मैं भी करता हूँ कि अल्लाह ताला जो थोड़ी बहुत जिंदगी हमें उन लोगों के रास्ते पर चला है जिन पर अल्लाह खुश हुआ। ये नामुराद जो दीन का नाम लेकर हमें फरेब दे रहे हैं ना कि बेपर्दगी ठीक है, मौसीकियां ठीक है, भाई कुरान को छोड़ना है तो मौसीकी में तजर्बा कर ले, कोई आदमी चार दिन गाने सुने कुरान का शौक ही नहीं, वो है ही शैतानी आवाज। हजरत अबू बकर ने इसीलिए मजबूर शैतान का के रसूल के घर में शैतानी बाजा, ये शैतानी धंधा है जिसने पढ़कर कहते मौसीकी रूह की गजा, शैतानी रूह की गजा, मोमिन की रूह की गजा तो कुरान। तो तैयारी करें, कोई कुरान मजीद की तफसीर तर्जमा खरीद लें, अगर नहीं यह है तो उसको संभाल कर रखें, दुआएं की किताबें उठाएं, इस महीने में बिल्कुल फैसला कर लें कि कोई दिलचस्पी नहीं, अपना कारोबार करना और फारिग वक्त सिर्फ कुरान पढ़ना, जो ना समझ आए किसी से पूछना, और दुआओं में लगना है, अल्लाह ताला से हर वक्त मांगते रहना। ये महीना इस तरह गुजर जाएगी, जब ये खत्म हो तो सही मानों में ईद, जैसे हजरत अली रज़ी ने फरमाया ना कि ईद उन लोगों की नहीं जिन्होंने अच्छे लिबास पहने और खाने खाए, इन्नमल ईद लिमन क़बिल अल्लाह सियामहू व शकर अत्याम, ईद तो उसकी असल मानों में जिसका अल्लाह ने रोजा कबूल कर लिया, रात के नफल कबूल कर लिया। मौलाना मोहम्मद अली जाहर रहमतुल्लाह की बात पर खत्म करना, जो बात लजीज होती जरा लंबी हो जाती ना, है वही हमारी ईद का दिन, है वही हमारी ईद का दिन जो तेरी याद में गुजरता है। जो दिन इस तरह गुजर गया ईद तो वो साल में किसी दिन, और अगर ईद के दिन भी बदमाशियां करते रहे अल्लाह का गज़ब समेट लिया क्या फायदा, है वही हमारी ईद का दिन जो तेरी याद में गुजरता है। وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين। आपका सवाल था, आपने कहा था ईमान और इस्तेहाद, ये इस्तेहाद उर्दू वाला इस्तेहाद है या उसको, वही है हमारे यहाँ ये पकड़ जकड़ को कहते हैं ना, जो मुहासबा हो रहा है ये भी ठीक है, मगर दीन में इस्तेहाद जो ना हदीसों में वो है कि किसी काम की गरज और जो है ना उसका मकसूद असली, बाद में दूसरे नतीजे भी हो जाए, सेहत वगैरह कोई बात नहीं,
وہ جب آپ اس کام کے لیے اٹھے ہیں اس وقت دل کو دیکھیں کس نیت سے اٹھے، اللہ کو خوش کرنا، ثواب حاصل کرنا، ہاں اس مطلب اللہ. وہ بھی پورے کرے، ان کو بھی حضور نے کر من حافظہ حضور، جس نے حدیں جو ہے نا رمضان میں ان کا خیال رکھا وہ بھی اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے، مگر اس کا یہی معنی حسبت اللہ جو کام کیا جائے نا یہی خیال ہو کہ اللہ خوش. یہ بھی میرے بھائی نے لیا تھا، اس وقت میں نے جواب نہیں لیا تاکہ نا سارے سن لیں. ان کا سوال ہے کہ ہم نے اکثر مسئلہ سنا ہے کہ نیک لوگ روزے قیامت عرش کے سایہ تلے ہوں گے، جبکہ اس دن اور کوئی سایہ نہ ہوگا، جبکہ ہمارے بریلوی حضرات کا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نور ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی نور ہیں، ان کا سایہ نہ تھا تو پھر اللہ کے عرش کا سایہ کیسے ہو گیا؟ کہ اللہ تعالیٰ تو ہے ہی نور علی نور، وضاحت فرمائیں، مہربانی ہوگی. یہ سوال دیکھیں کیسی اس میں بہت سی باتیں اکٹھی ہو گئیں. اللہ کے رسول کا سایہ نہ ہوتا تو ہمیں کیا اعتراض تھا؟ اللہ دو چاہے انعام فرمائے اور دو موضع چاہے عطا کرے، مگر اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. یہ ساری روایتیں جو ہے نا بے بنیاد ہیں، کوئی نہیں کہ آپ کا سایہ نہیں تھا. یہ اگر بات ہوتی تو جو موضے کفار مانگتے تھے نا وہاں لیٹ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ کہا جاتا یار کون سا موضہ مانگ کے دیکھو نا، میرے جسم کا سایہ ہی نہیں، تمہیں یہی نظر آتا. کبھی نہ انہوں نے کہا نہ حضور نے کہا. تو یہ باتیں ثابت نہیں. رہ گئی بات کہ رسول اللہ نور ہیں، اس میں کون شک کر سکتا، مگر بدقسمتی ہے کہ لفظ لوگوں نے مبمر گول مور رکھے ہوئے ہیں، جیسے بات ہے کسی نتیجہ تک نہیں پہنچتی. اگر تم نور سے یہ مراد لیتے ہو کہ اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم لائٹ کی طرح تھے کہ اندھیرے کی میں بھی روشنی ہوتی تھی، تو یہ غلط بات. آپ کے گھر میں بھی چراغ جلتا تھا، اندھیرا ہوتا تھا، بچھو کاٹ گیا آپ نے لان کی اس پر، تو یہ بات نہیں، یہ نور نہیں. اور اگر کوئی انسانوں میں سے، یہ بھی بیوقوفی، انسانوں میں سے نکال کے لے جاؤ گے کہاں؟ فرشتوں میں داخل کرو گے؟ نور سے پیدا ہو کیا بنا پھر؟ تم نے کوئی عزت نہیں کی، عظمت گرا دی. انسانوں میں سے ہمارے لیے نمونہ ہے، باقی اس لحاظ سے کہ جیسے نور صاف ستھرا پاک بے عیب بے داغ ہوتا، اس لحاظ سے یقیناً حضور نور ہیں، نوروں کے بھی نور ہیں. اگر اللہ کے پیغمبر میں ظلمت ہوگی، اندھیرا ہوگا، امت کو روشنی کہاں سے ملے گی؟ اس لیے اللہ نے سراج منیرہ کا کہ حضور ایسا سورج ہیں جو خود ہی روشن نہیں، لوگوں کو روشن کرتے. تو نور اس لحاظ سے تو یقیناً بالکل اللہ کی کتاب نور ہے، حضور نور ہے، ٹھیک ہے. مگر ایسے نور کا سایہ بھی ہو تو نور میں کوئی گڑبڑ نہیں ہوتی. باقی اللہ تعالیٰ نور ہے تو جو اللہ کو نور کہتے ہیں نا، اللہ کے لیے بہت سے لفظ وہی بولے جاتے ہیں جب مخلوق کے لیے، مگر اس کا معنی وہ نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ کوئی ایسی لائٹ نہیں، نہ ہو اس کا تو پتہ ہی نہیں کیا کیا نہیں، کوئی جان ہی نہیں سکتا، سوال ہی نہیں اٹھا سکتے. وہ تو اللہ نور السماوات والارض، اللہ نے جو کہا نا اس کا معنی وہاں یہ روشنی جو ہے یہ نہیں. یہ بات ہے کہ زمین اور آسمان کا اقدا حل ہی نہیں ہو سکتا اگر اللہ کا سرا نہ ملے، اللہ کا پتہ نہ چلے. تو یہ بجارت سمجھ نہیں آتی کہ آسمان کہاں سے آ گیا. زمین جیسے بلب آن ہو گیا اندھیرے میں، ہر شخص صاف نظر آ گیا. اللہ نور السماوات والارض کہ اگر دین سمجھنا چاہتے نا کہ تم کون ہو، کہاں سے آئے ہو، کیوں آئے ہو، کیا کرنا کیا نہیں، اس یہ روشنی اللہ سے ملی. اللہ روشنی ہے زمین و آسمانوں کو، آگے ساری دین کی وضاحت کی اور آخر میں آ گیا یہ دل اللہ علیہ نور میں، وضاحت کر دی کہ یہ ساری مثال دین کی دی جا رہی کہ اللہ اپنے نور کی طرف جس کو بھی مناسب سمجھتا ہے راستہ دکھا دیتا. دین کو وہاں نور کہا اور اللہ کو نور السماوات والارض اس لیے کہا کہ یہ روشنی اور کہیں سے نہیں مل سکتی، خود خالق ہی بتا سکتا، جس نے یہ دنیا بنائی وہ بتا سکتا کیا صحیح ہے غلط. وہاں نور وغیرہ کہ میں نے لائٹ وغیرہ دی. نہ اللہ کا سایہ، نہ کوئی جسم، نہ ایسی چیز. باقی عرش جو ہے عرش تو مخلوق ہی، عرش اللہ نہیں ہے، اللہ نے وہ تخت ایک بنایا اس کا سایہ ہے تو کوئی سوال نہیں بیٹا، پیدا ہوتا وہ تو جیسے دوسری چیز عرش کا ہی ہے نا، اللہ کا سایہ. اور اگر کہیں آ جائے اللہ کا سایہ تو اس سے مراد اور ہوتی کہ وہ ہمارے زیر سایہ، کسی کو آپ نے اپنی پناہ میں لیا ہوا، آپ اس کے حامی ہیں تو کہتے ہیں میں نے اس کے زیر سایہ پناہ لے رکھی ہے، میں اس کے سایہ کے نیچے ہوں. وہ اللہ کی حمایت کو کہتے کہ اللہ اس کا حامی ہے، مددگار ہے، ہماری طرح کے سایہ نہیں. کوئی بات سمجھ آئے گی؟ ہاں ہاں آپ کیا آپ کی تو بات صاحب ہو. یہ مولانا فیض اللہ صاحب کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بعد میں گزارش ہے کہ آج بندہ کو ہر وقت ٹانگ میں درد رہتا ہے، آرام نہیں آتا، میں بہت پریشان ہوں، چلنے پھرنے زیادہ چوٹ لگ گئی تھی ایکسیڈنٹ، بے بسی کا عالم ہے، آپ میرے لیے دعا کریں، مہربانی ہوگی.
तो दुआ तो इंशाल्लाह करेंगे, बाकी इसके मैनस्तूर जो बात है वो भी हम सबको समझनी चाहिए कि इनकी मदद भी करनी चाहिए। हमारी ये जिम्मेदारी है, अल्लाह ताला फजल फरमाए, शिफा भी बख्शे। दुआ करें अल्लाह सारे मुसलमानों के मसाइल हल करे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व आलिही व सहाबी अजमईन। اللهم انصر الاسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين يا قاضي الحاجات ذكر حاجاتنا وحاجات المسلمين اللهم اصلح امة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عن امة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم امة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم استعملنا بسنة نبيك وتوفنا على ملته وأعذنا من مضلات الفتن وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين آمين خيرية سے رکھے اللہ فضل فرمائے औरतें ना उनको वर्गरा कहीं और ले जाए भावना दर्श का अस्सलाम वालेकुम तो है।